everyone, welcome to Women TV. Today we have an utterly inspirational and ambitious woman on our show, and she is Amrapali Chauhan, who is the brave survivor of German bakery bomb blast, which shook the entire city of Pune on 13th February 2010, took away the lives of nearly 17 innocent people and injured 100 plus people. Amrapali has not just chosen to rise from the ashes since then, but also to become a strong peacemaker and spread the message across the globe that terror cannot tear. Hi Amrapali. Hello. We also have with us Rupali Sai Khedkar, who is her life coach since last 2 years and has immensely contributed in training Amrapali to test her wings to touch the new skies. Rupali is the founder of Dhruv Foundation as well, which is an NGO working towards the cause for Smile for the Indian soldiers and women empowerment. We also have with us Dhruv Sai Khedkar, who is a young dynamic son of Rupali. Hello everyone. हेलो। एंड सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत आम्रपाली हमारे शो पे। आपने ये बहुत ही अच्छा संदेश दिया है ना सिर्फ हमारे पुणे को, हमारे देश को, पूरी दुनिया को कि टेरर कैन नॉट टेयर। तो ये आपका सफर कैसा रहा उस दिन से लेके आज तक? जी, जैसे ये हादसा हुआ 13 फरवरी 2010 को, और एक ऐसा जिसे हम लाइफ का टर्निंग पॉइंट कहते हैं। उस हादसे में मैं पूरी तरीके से अम, उभर रही थी। मैं मौत की तरफ गई थी, लेकिन उसी हादसे को मैंने पॉजिटिवली लिया कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी ज़िंदगी में होती कि छोटी छोटी चीज़ों से हम लोग हार जाते हैं, कहते हैं कि अभी क्या होगा, किस तरीके से बाहर आना है। लेकिन उस हादसे को मैंने इतने नज़दीक से देखा क्योंकि हादसे के बाद मैं कम से कम 60 दिन आईसीयू में रह चुकी हूँ। तो 7 दिन के अंदर जब आप देखते कि आपकी मौत हर पल में आप महसूस करते हो, वो मौत के पल ही आपको ज़िंदगी तरफ ले जाते हैं और कहते हैं अगर जीना है तो you have to fight that। जो भी चीज़ें हैं, पता नहीं है क्यों करते हैं इंसान। एक किसी ऐसे इंसान को मारकर हमें क्या मिलने वाला है। और जहाँ तक कि मेरा सवाल है, जब मैंने वो हादसे में देखा कि आज जो भी आप मुझे देख रहे हो, मैं 54% बर्न हो चुकी हूँ और आज मैं 60% परमानेंट हैंडीकैप हो रह गई, ताकि पिछले 9 साल से मैं आज ज़मीन पर बैठ नहीं पाती। लेकिन ये सब चीज़ें मायने नहीं रखती उस इंसान के लिए जिसे ज़िंदगी की तरफ आगे बढ़ना है। मैंने ये नहीं देखा कि वो जो भी टेररिस्ट थे कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। जो भी चीज़ें हो गई है, लेकिन ये चीज़ें आने वाले पलों में, आने वाले कई सालों में और किसी के साथ नहीं होना चाहिए। आज अंदर का हौसला होना चाहिए। मैंने देखा है ऐसे माँ बाप को अपने बच्चों के उनके आंखों के सामने वो मर रहे हैं, वो उनकी बहुत सारी चीज़ें ऐसे देखी है। ख्वाहिश यही है और उम्मीद यही है कि मेरे साथ जो हुआ किसी और माँ बाप ने अपने बच्चों को खोना नहीं चाहिए। उसी पल को जीने के लिए मैं ये शांति का संदेश लेकर आगे बढ़ रही हूँ। बहुत खूब आम्रपाली। और उस दिन से लेके आज तक आपने ये सफर कैसे तय किया, किस तरीके की मुश्किलें आई? मुश्किलें तो जिस दिन हादसा हुआ उसी दिन से शुरुआत हो गई थी। करीबन 1 साल मैं बेड से उठ नहीं पा रही थी। मेरी आँखों की रोशनी चली गई थी, मैं बात कर नहीं पा रही थी, मुझे सुनाई नहीं दे रहा था और ना ही मेरे कुछ बॉडी मूवमेंट हो रहे थे। लेकिन जीने की जो उम्मीद थी, जब हमें जीना है, ये कहीं आपके दिमाग में आता है और वो दिमाग आपके दिल की आवाज़ सुनती है। यकीन मानिए ये ज़िंदगी बहुत खूबसूरत लगती है और उसी उम्मीद को लेकर मैं आगे बढ़ना चाहती थी। 1 साल के बाद मैंने खुद को बकअप किया। अभी तक मेरे 7 मेजर सर्जरी हो चुकी है और 300 से ज़्यादा मैं नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट से आगे आई हूँ। और कहने में अच्छा लगता है या बुरा लगता है मुझे नहीं पता, लेकिन आज भी मेरे शरीर के अंदर हज़ारों से ज़्यादा मेटल पीसेस है जो कि 2010 के बम ब्लास्ट के हादसे में रह चुके हैं। आम्रपाली जी, कभी भी आपके मन में सुसाइडल ख्याल आए या कभी भी आपको लगा कि नहीं मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ, ऐसे कोई साइंस आपको लगे? जब ये हादसा हुआ, ये हादसे के बाद जिसे हम लोग अपना कहते हैं, ये हमारे बहुत सारे दोस्त थे, बहुत सारे रिश्तेदार हैं, बहुत सारा पूरा समाज है। वो हादसे के बाद एक समाज की नज़र से देखिए, एक इंसानियत की नज़र से देखते हैं ना, तो उस पल हमें सिखाते हैं कि हमारे साथ कोई नहीं रहता। वैसे ज़िंदगी में एक पल आता है कि आप अकेले रह
जाते हो, आपकी तरफ से हर कोई इंसान दूर चला जाता है, क्यों पता नहीं, यही मुझे समझ में नहीं आता है। वो दिन ऐसे थे कि मैं पूरी तरीके से टूट गई थी। मैं मैं खुद नहीं रह गई थी। एक एक फीमेल के हिसाब से मेरे में ब्यूटी या मैं क्या हूँ ये मैं खुद को पहचान नहीं पा रही थी। उन पलों ने बस मेरे माता-पिता ने मेरा साथ दिया, मेरी जो बड़ी दीदी है उन्होंने मेरा साथ दिया। जब कोई किसी एक ऐसे अम, तरीके में उलझ जाता है जो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है, मुझे ये कहने के लिए काफ़ी अच्छा लगेगा कि वो व्यक्ति, वो इंसान सामने वाले की नज़र से देखता है। उस वक़्त किसी पैसे की ज़रूरत नहीं होती। आपकी पॉज़िटिव नज़र उसे बकअप करने में, उस जगह से खड़े होने में मदद करती है। और उस वक़्त जो मुझे चाहिए था, मेरे अपने लोग जो हमें कहते हैं कि ये नज़दीक है, किसी का नहीं मिला। कुछ सवाल ऐसे भी उठे कि अगर मैं आज मेरे एक पैर से लाचार हो गई हूँ या मैं दिखने में अच्छी नहीं हूँ, मैं 54% बर्न हो चुकी हूँ, तो आगे मेरी ज़िंदगी कैसे होगी? मेरे शादी का क्या? एक लड़की की तरफ देखने का जो नज़रिया समाज का होता है, वो काफ़ी दिल को एक हर्ट कर देता है। कुछ पर सवाल। अभी जैसे हम देखते हैं एसिड अटैक सर्वाइवर्स की भी शादी हो रही है, जी, तो जी। आपको लगता है कि हमारा समाज बदल रहा है, हमारा समाज वो अंदर की ब्रेव और स्ट्रांग औरत को देखना चाह रहा है जो इस सिचुएशन से बाहर निकली? जी, ज़रूर। काफ़ी खुशी भी होती है जब आप जैसे चैनल्स आगे आते हैं और हमारे जैसे लोगों को और आगे बढ़ने की एक उम्मीद देते हैं। एक कोशिश रहता है कि आप आगे जाओ, हम आपके साथ हैं। समाज में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, मैं ज़रूर उनको कहना चाहूँगी कि आप और आगे आ जाइए और जितनी हो सके ऐसे लोगों को जो अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं, ताकि उन्हें प्यार के जो लफ्ज़ भी देते हैं ना, तो ज़मीन क्या आसमान में भी छूने की वो एक उम्मीद लेकर उड़ने की कोशिश करते हैं। और आम्रपाली जी, आपका पीस एसोसिएशन जो है उस बारे में हम ज़रूर जानना चाहेंगे। जी, इस हादसे के बाद करीबन 2 ढाई साल लग गए मुझे इन सब सर्जरी और सब ट्रॉमा से बाहर निकलने के लिए। पीस एसोसिएशन नाम की मैंने एक ऑर्गेनाइज़ेशन शुरू की है, नेहरू युवा केंद्र से एफिलिएट करके सेंट्रल गवर्नमेंट के। इस माध्यम से हम लोग बहुत सारे कॉलेजेस, स्कूल, आईटी कंपनीज़, जितने भी यूथ है, इस यूथ तक हम पहुँच जाते हैं। जो भी क्राइम चल रहा है, एक मेंटल ट्रॉमा जो हो रहा है कि समाज में या सोसाइटी में हम देखते हैं आए दिन हादसे होते हैं, क्राइम बढ़ रहा है, क्यों हो रहा है ये सब चीज़ें? हमारी इन सब पॉजिटिव चीज़ों से देखो कोई हादसा हो जाता है, लेकिन कब हम एक पल सोचकर देखते हैं कि हमारे फैमिली का क्या? हम अगर कुछ भी हो जाता है, उनको इन सब चीज़ों को फेस करना पड़ता है। आप फैमिली में अकेले नहीं रहते, माता-पिता रहते हैं, आपकी सिस्टर रहती है, आपका भाई रहता है, उनके फ्यूचर के बारे में कभी सोचा है? तो इन सब चीज़ों को पीस एसोसिएशन एक पॉजिटिवली लेकर जाता है और पीस हमारे जीवन में, इस समाज में, इस देश के लिए, पूरी दुनिया के लिए कितना महत्वपूर्ण है, उसका हम लोग एक अलग-अलग वर्कशॉप के ज़रिए उनको समझाने की कोशिश करते हैं, मोटिवेशन। मोटिवेशन देते हैं। I think Amrapali is completely correct. You have to come to peace with your inner conflicts, inner journeys which haven't been so pleasant so far. Only then you can live a positive life just like Amrapali is living now. Amrapali, we at Women TV strongly promote and support women for women. And आपकी ज़िंदगी में ऐसे कौन से women हैं जिसकी वजह से आप इतने आगे तक आ पाए? जब भी आप सवाल पूछ रहे हो तो मुझे काफ़ी गर्व फ़क्र हो रहा है कि ये बताने के लिए। मुझे ऐसे हालात में और ऐसी मंज़िल पे ध्रुव फाउंडेशन के प्रेसिडेंट मिले, रूपाली साइकिल पर, जिसे हम लोग कहते हैं ना जब दिल से चाहते हैं तो पूरी कायनात उसे मिल जाती है। ऐसे तरीके से मुझे मैडम मिली और ऐसे मोड़ पर मुझे लेकर आई है कि अभी बस पीछे मुड़ना ही नहीं है। वो मेरे लिए लाइफ टाइम कोच है। जब मैं मेरे पेरेंट्स के बारे में देखती हूँ या सोचती हूँ, तो बस वही सामने आती थी कि मुझे जो चाहिए या क्या करना है आगे ज़िंदगी में, मेरे कहने से पहले वो समझ जाती है। मैंने कभी सोचा नहीं था कि एक वुमेन दूसरे वुमेन को इतनी अच्छी तरीके से, इतनी नज़दीक से, जैसे हमने हमेशा कहते हैं, वुमेन के कई रूप होते हैं। एक माँ की तरह होते हैं, एक बहन की तरह होते हैं, एक अच्छी दोस्त की तरह होते हैं। वो रूपाली साइकिल के इसमें स्वरूप में और मेरे लिए वो एक भगवान के समान है। मैंने भगवान को नहीं देखा और मैं ये भी कहती हूँ कि मुझे भगवान को देखने की ज़रूरत नहीं। इतनी सारी हसीन औरतें इस धरती पर है, तो इनसे बढ़कर धरती पे और हसीन पल क्या होंगे महसूस करने के लिए। और जब हम लोग इस मंज़िल के बारे में कहते हैं कि ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ना है, तो बस रूपाली साइकिल फ्रेंड ने मुझे उतना ही साथ दिया और बस साथ नहीं दिया, मुझे मंज़िल की तरफ आगे लेकर जाने के लिए और हौसला दे रहे और मेरे साथ भी हर कदम को कंधे से कंधे मिलाकर मेरे साथ चल रहे थे। हाँ,
रूपाली, कमिंग टू यू, आपने इतनी खूबी से लाइफ कोचिंग की है आम्रपाली की, एंड आज आपका काफ़ी योगदान रहा है उनकी प्रगति में। तो आगे की क्या आपके प्लान्स हैं? एक्चुअली ध्रुव फाउंडेशन इज हम लोग जो है वुमेन वॉरियर्स क्रिएट करते हैं, वुमेन्स हु हैव ट्रबल्स। देयर आर हंड्रेड्स ऑफ वुमेन्स कमिंग टू मी हु हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रबल्स। किसी को अपनी फैमिली से तकलीफ होता है, किसी को हस्बैंड या दूसरे टाइप के, मतलब ऐसे बहुत सारे हादसों से जाना गुजरना पड़ता है। ये जो स्पेशल केस व्हेन अम्रपाली केम टू मी, एंड इतने, मतलब मैं खुद पहले बहुत ज़्यादा भावुक हो गई थी कि एक आदमी कितना दर्द सह के बाहर आता है। इतने दर्द के बावजूद अगर कोई खड़ा रह रहा है, और उसका जब मुझे ड्रीम पता चला, शी सेड मैम आई वांट टू फ्लाई, तो दैट टच्ड मी एंड आई सेड यस, एवरी वे, एवरी पॉसिबल वे आई विल हेल्प यू आउट कि आप उड़ सको। मुझे उसे वो उड़ान महसूस करवानी थी, वो पंख देने थे। इसलिए मैंने उसे मोटिवेशन, ट्रेनिंग, हौसला, जो भी, सिर्फ धन तन या मॉरल सपोर्ट नहीं, जो कुछ भी ज़रूरी है उन उसके सपने पूरे करने के लिए वो सारा कोशिश की मैंने उसे देने की। तो जैसे कि इनका सपना मुझे पता चला कि इनको उड़ना है, तो हमने ये किया कि पैराग्लाइडिंग का जो फील्ड है, इट इज़ एडवेंचर स्पोर्ट। और क्योंकि ध्रुव डिफेंस मोटिवेशन सेंटर से हम लोगों को अपने डिफरेंट डिफरेंट फोबियाज हटाना कैसा है इसकी ट्रेनिंग देते हैं। हर व्यक्ति को किसी न किसी किस्म का डर रहता है, किसी को पानी का डर का, ऊंचाई का। तो motivating them inside, killing them their fears, giving them a path to fulfill their wishes is what we do. And letting them तो do what they feel they cannot they do. feel they cannot do. Right. तो हर किसी में बहुत सारी शक्तियाँ हैं। You need to show them the way. Correct. कि उसको कैसे अपने लिमिटेशंस को पीछे छोड़ के उससे उभर के अपनी शक्ति कैसे दिखाना है। जी। तो ये एक छोटा सा प्रयास हम कर रहे हैं 13 फरवरी 2019 में अभी। तो एग्जैक्टली 9 years इज पासिंग। ये उसी दिन को हमने इसलिए सिलेक्ट किया है कि वी वांट टू शो द वर्ल्ड कि आपके साथ में कितना भी बुरा क्यों ना हुआ हो, आप उसमें से उभर के आ सकते हो, एंड यू कैन शो द वर्ल्ड। नॉट ओनली जिसकी स्टैंड रहने तक का लोगों को सवाल था कि ये कैसे खड़े रहेगी, क्योंकि इसके लेग में फ्यूम्योर बोन नहीं है। देयर वॉज अ रॉड फॉर सो मेनी ईयर्स, और उसके बावजूद हमने लेह लद्दाख का एक हाइट भी उसको चढ़ के पार कराया। नाउ जब लोगों को पता चल गया कि हाँ, शी कुड स्टैंड, शी कुड क्लाइंब, वी वांटेड टू शो दैट हाउ a person who is differently abled can also fly. Right. So this was a challenge. This was a challenge कि 60% जिसका लेग अभी हालांकि ठीक से नहीं काम कर रहा है, वो लॉन्च कैसे लेंगे, लैंड कैसे करेंगे। इसमें किसी ने आपको कोचिंग दी है? बिल्कुल, बहुत बड़ा योगदान रहा है एडवेंचर, ऑरेंज लाइफ एडवेंचर्स नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन का, जिनके विजय सोनी फाउंडर है। When we met him the first time and we asked him कि it is really challenging कि आपको ऐसे किसी को ट्रेन करना है जिनके पैरों में वो ताकत जो नॉर्मल आम आदमी कर पाता है। तो ही वॉज वेरी मच इंटरेस्टेड एंड रेडी टू टेक दिस चैलेंज। और उन्होंने कहा कि हाँ, अगर अंदर से आदमी के दिल में ये शक्ति और हौसला है तो मैं बिल्कुल उसको फुल ट्रेनिंग दे सकता हूँ और उड़ा सकूंगा। सो 13 फेब को ये जो उड़ने वाले हैं, वी आर गोइंग टू डू दिस एज एन लिम्का, इट इज़ अ अटेम्प्ट फॉर लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड, एंड इट कुड बी ऑल्सो गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड, बिकॉज अब तक ऐसा कोई क्लेम नहीं है। एक व्यक्ति जो अपनी पैरों पे ठीक से खड़ा नहीं रह पाता, वो खुद अकेले सोलो फ्लाइट लेगा, वो खुद फ्लाई करेगा, वो लॉन्च और टेक लैंडिंग सब कुछ अपने बलबूते पे खुद करेगा। सो ये, और एक 13 साल का बच्चा जो उनकी साथ देने वाला है इस 13 फेब को, तो ऐसा नहीं हुआ है कभी, बिकॉज ये ट्रेनिंग्स जो है 16 ईयर्स और 18 ईयर्स के आगे शुरू होती है। उसके बावजूद द कोच एक्सेप्टेड द चैलेंज एज उनकी बहुत ज़्यादा विल पावर थी। ही वांटेड टू सपोर्ट हर
wholeheartedly and wanted to fly with her. So एक इनका लाइफ कोच करते करते ही ऑल्सो शोड द इंटरेस्ट, एंड फिर हमने इन दोनों को ट्रेनिंग दिलाई कि हाउ वन कुड फ्लाई. इस ट्रेनिंग में ऑलमोस्ट 1 महीने से दे आर बीन वर्किंग हार्ड, एंड द इवेंट विल बी सून. आप लोग देखेंगे द यंगेस्ट गाय टू पैराग्लाइड. ध्रुव, आपका भी कई सारा कंट्रीब्यूशन रहा है आम्रपाली की जर्नी में, तो क्या वजह है? After seeing her background and the incidents which happened with her, I got really inspired that how can a woman stand up so strong after such an incident? Like she wasn't able to stand and then she goes in paragliding. It's really tough. And I got inspired. Then I asked my mom that can I join her in this event of spreading peace, and then I got connected to her, and that's how I became. How inspirational! Wow. And coming to you, आम्रपाली, वो कौन सा ऐसा इंस्पायरिंग संदेश है जो आप देना चाहेंगे ये सारी औरतें जो आपको इस वक्त देख रही हैं? जी, वो एक हादसा था जब बम ब्लास्ट हुआ था, और मैंने जब बेकरी में सब देखा था कि कहीं सारी डेड बॉडीज में देख रही थी, वो पल ने मुझे ऐसे महसूस किया कि मुझे मरना नहीं है, मुझे जीना है और मुझे यहाँ से निकलना है. वो एक पल ने मुझे कहा कि आम्रपाली, कुछ भी हो जाए, अपने आप अपने अंदर की जो शक्ति है, हालांकि हर एक इंसान है, हर एक औरत में वो ताकत रहती है, वो क्षमता रहती है, उसे बस बाहर निकलने की देरी है. मैंने अपने आप को बकअप किया, अपने दिमाग को सोने नहीं दिया, और उसके बाद जब मुझे आईसीयू में लेके गए, जब मेरे ऊपर सर्जिकल ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत पड़ रही थी, तब मैंने बस वो एक पल ऐसे आया कि मैंने महसूस किया कि शायद मैं अब बच नहीं पाऊँगी. मैंने मेरे डॉक्टर्स को बस एक रिक्वेस्ट की कि मैं एक प्रार्थना करनी चाहती हूँ. मेरे डॉक्टर ने मुझे परमिशन दिया, और मैंने बस कहा कि अगर मुझे जीने की एक मौका मिलता है, तो मुझे मिला हुआ मौका, वो इस तरीके से मौके को मैं दुनिया को दिखा सकती कि कुछ भी असंभव नहीं है. और हम जब किसी वुमेन के बारे में कहते हैं कि यस शी कैन डू एनीथिंग, वो एक बच्चे को जन्म दे सकती है, तो यकीन मानिए वो दुनिया को ही क्रिएट कर सकती है. और उसी पल को मैं आप सबको, जितने भी इस चैनल के व्यूअर्स हैं, मैं उन सबको ये कहना चाहती हूँ कि समंदर की लहरों में भी एक अपनापन होता है. कभी आजमा के देखो, उसे भी अपना एक मन होता है. कभी ये लहरें हंसती है, कभी हंसाती है. मैंने मेरी ज़िंदगी को पूछा, क्या होगा मेरे मरने के बाद का नज़ारा. मैंने मेरी ज़िंदगी को पूछा, क्या होगा मेरे मरने के बाद का नज़ारा. चुपके से मेरी ज़िंदगी मेरे कानों में आके बोली, चुपके से मेरी ज़िंदगी मेरे कानों में आके बोली, अरे पगली, वो मौत भी क्या जिसे सजती हुई डोली का तू देख ना पाएगी नज़ारा. और वो ज़िंदगी भी क्या जिसे पाने के लिए तू लौट ना आएगी दोबारा, तू लौट ना आएगी दोबारा. ये ज़िंदगी बहुत हसीन है, उसे हर पल में आप जियो. ज़िंदगी जीने का नाम है, हारने का नहीं. Wow. I am completely speechless. This woman right here is extremely powerful, isn't it? We have an appeal from Rupali ji for you all. से आप सभी से मैं ये अपील करना चाहूँगी ऑन बिहाफ ऑफ ध्रुव फाउंडेशन की, जैसे आम्रपाली का ये सफ़र यही ख़त्म नहीं हो रहा, ये बस शुरुआत है उसके पहले उड़ान की. इसके बाद हम लोग इन्हें लेकर माउंट एवरेस्ट का सफ़र तय करना चाहते हैं, क्योंकि ऊंचाई पे शांति बसती है. और ये पीस का मैसेज जो हमें ग्लोबली देना है, और इन्हें जो हम लोग ग्लोबल पे लेके जाना चाहते हैं, इसके लिए आपकी हेल्प की, सपोर्ट की, फंड्स की ज़रूरत होगी. So that was our heroine Amrapali Chauhan with us. Stay tuned for more powerful stories. Thank you from Aman TV.